हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रियल सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वॉशिंग मशीन की आउटलेट पाइप सड़ जाती है और टूट जाती है, तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि वॉशिंग मशीन की आउटलेट पाइप को कैसे हम बहुत सरल और आसान तरीके से लगा सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, पाइप को लगाना बहुत ही सरल और आसान होता है। ये कोई बहुत बड़ी इसमें कोई कलाकारी नहीं होती। हमें सिंपल सी ये जो पीछे इसकी कवर है, इसको निकालने के बाद पुरानी वाली जो पाइप है इस ड्रेन सिलेक्टर पे फिट है, तो इसको हम नॉर्मली इस तरह से माइनस पेचकस या टेस्टर की सहायता से बिल्कुल यहाँ पर हम इसको लगाएंगे। तो इसमें जो लगी चोक है, ये इसमें जो गोंद लगी रहती है थोड़ा सा चिपकाने के लिए, उसे हम अलग कर पाएंगे। तो इस तरह से हम इसको धीरे से बाहर निकालते हैं। तो इस तरह हम पेचकस की सहायता से इसकी जो गोंद लगी है इसमें, उसको हम निकाल पाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देख सकते हैं ये जो पुरानी वाली पाइप थी उसकी जॉइंट को हमने अलग कर लिया। जो ड्रेन सिलेक्टर की मुंह है जो कि काफी थोड़ी सी बड़ी है, और ये जो पाइप की जो गोलाई है उसमें बराबर नहीं आ पा रही है, तो हम यहां पर सिंपल सी पाइप में एक छोटा सा कट करेंगे। ज्यादा तो दोस्तों, हम यहाँ पे देख रहे हैं जो कि ड्रेन सिलेक्टर की जो मुंह है यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी थी, और यहाँ पे जो हमने ड्रेनेज पाइप लाया था उसके मुंह जो है थोड़ा सा छोटा था, जिसके कारण ये जो पाइप इसके ऊपर नहीं आ पा रही थी। तो हमने यहाँ पर सिंपल बिल्कुल छोटी सी कट लगाए हैं जो ड्रेनेज पाइप है उस पर। उसके बाद हम यहाँ पर जो ड्रेन सिलेक्टर है उसके ऊपर में ये जो पाइप है इसको फिट कर पाए हैं। दोस्तों, इसके ऊपर अब हम फेविक्विक या कोई गोंद लगा देंगे तो ये जो पाइप है परमानेंटली यहाँ पे अच्छे से फिट हो जाएगी। दोस्तों, ये हमारी छोटी सी आइडिया आपको अच्छी लगे तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे वॉशिंग मशीन से जुड़ी एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।